दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आशा करता हूँ सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। तो आज का वीडियो में मैं कुछ एक नया स्टार्ट करने जा रहा हूँ कि मैं जो है लगभग इस चैनल में एक एक वीडियो हर दिन डालता था और अभी से मैं 2 वीडियो डालने की कोशिश करूंगा। क्योंकि मैं फेस कैम वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि मैं आपको डायरेक्ट फेस टू फेस बात करूंगा और उसमें एक्चुअली मैं बताऊंगा कि एक्चुअली में मोबाइल, अगर आपका कोई भी मोबाइल खराब होता है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और दूसरा वीडियो में मैं आपको डिटेल्सली मोबाइल के बारे में दिखाऊंगा, उसका क्या रिपेयरिंग होता है, कैसे होता है, कितना पैसा खर्चा होगा, या तो कोई भी मोबाइल के बारे में मैं डिटेल्सली बताऊंगा दोस्तों। तो ये 2 सेशन चलता रहेगा, एक में मेरा फेस कैम वीडियो रहेगा और एक में जो है मेरा जो टेक्नीशियन जैसा वीडियो आप लोग देखते थे इस चैनल में वैसे ही वीडियो मिलता रहेगा दोस्तों। तो आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे पोको X3 के बारे में। दोस्तों, पोको X3 एक ऐसा मोबाइल है, इसका बहुत ज्यादा क्रेज चल रहा है। मतलब इसको एक्चुअली खरीदता है जो लड़का, वो लड़का एक्चुअली एक ही चीज के लिए खरीदता है, गेमिंग के लिए। और ये गेमिंग अच्छा भी चलता है, लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा इशू आ रहा है, एक नहीं दो इशू आ रहा है। इशू ये है कि जब भी आप इसको गेमिंग करते हो, गेमिंग करते करते जो है कभी कभी जो है मोबाइल स्विच ऑफ हो जाता है और ऑन नहीं होता है। मतलब बहुत सारा ऐसा लोगों का भी, यूट्यूब में बहुत सारा वीडियो ऐसा भी है कि गेमिंग करते करते मोबाइल जो है स्विच ऑफ हो गया, उसके बाद उसको सर्विस सेंटर लेके गया और उसने जो है सर्विस सेंटर में मना कर दिया, नहीं होगा। ऐसा भी बहुत सारा वीडियो है। और दूसरा एक प्रॉब्लम आ रहा है साउंड का प्रॉब्लम। देखिए दोस्तों, साउंड का प्रॉब्लम इसमें जो है डुअल स्पीकर आता है, लेकिन जब इसमें साउंड का प्रॉब्लम आता है तो दोनों स्पीकर जो है बजना बंद हो जाता है। तो अगर आपका ये दोनों प्रॉब्लम हो रहा है तो आप इसको कैसे ठीक कर सकते हो, कहां पे ठीक कर सकते हो, कितना पैसा खर्चा होगा, इस बारे में आज हम डिटेल्स में बात करेंगे। अगर आपका पोको X3 मोबाइल है और आप जो है पोको X3 मोबाइल यूज कर रहे हो, आपका अभी तक कुछ खराब नहीं हुआ है, तब भी आपको ये वीडियो देख लेना चाहिए। क्योंकि अगर आपका कभी भी कुछ खराब होता है तो आप इसको ऐसे ठीक कर सकते हो। क्योंकि आपको अगर ये वीडियो नहीं देखोगे ना तो आप भी पछताओगे। कैसे, मैं बताता हूं। देखिए दोस्तों, आप अगर इस वीडियो को स्किप कर दोगे, उसके बाद क्या होगा, अगर आपका कभी भी मोबाइल खराब होता है तो आप किसी रिपेयरिंग शॉप में जाते हो। रिपेयरिंग शॉप में जाने के बाद वो बोलता है भाई 15,000 रुपया का मोबाइल है और इसमें जो है खर्चा होगा, सोच लीजिए 5,000 खर्चा होगा। लेकिन आपने अगर ये वीडियो पूरा देखा होता तो मैं इस वीडियो में बता देता कि आपका जो कितना पैसा खर्चा होता है। 1,000 रुपया, 1,500 रुपया के अंदर जो चीज खर्चा हो के आपका मोबाइल ठीक हो जाता, उधर आप 5,000 7,000 रुपया देने के लिए तैयार भी हो जाओगे और देके भी आ जाओगे। उसके बाद अगर ये वीडियो देखते हो तब आपको पता चलेगा भाई मैंने अगर वीडियो देख लिया होता तो मेरा इतना पैसा खर्चा नहीं होता। तो ये वीडियो एकदम स्किप मत करो, फर्स्ट से लास्ट तक देखो। देखने से आपको एक्चुअली में पता चल जाएगा कि कितना पैसा खर्चा होगा, कितना पैसा आपको खर्चा करना चाहिए, क्या क्या प्रॉब्लम होता है इसमें और कैसे जो है इसको ठीक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो मैं इस चैनल में लाता रहता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज का वीडियो में ये जो पोको X3 के बारे में बात कर रहा हूं, पोको X3 में पहला प्रॉब्लम आता है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाना और ऑन नहीं होना। दोस्तों, अगर आपका ऐसा हुआ है या तो कभी होता है तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर आपका ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो गया और ऑन नहीं हुआ तो पहले आपको एक चीज ट्राई करना है। ये जो वॉल्यूम का प्लस माइनस और पावर बटन है, इसको थोड़ा देर ऐसे प्रेस करके रखना है। अगर आपका मोबाइल रीबूट होकर ऑन हो जाता है तब तो ठीक है, दूसरा कुछ करने का जरूरत नहीं है। अगर नहीं हुआ तो आपको कोई अच्छा रिपेयरिंग शॉप लेके जाना चाहिए जहां पर कि आईसी का काम हो। इसका जो प्रॉब्लम होता है पावर आईसी का प्रॉब्लम रहता है। पावर आईसी को इसको ठीक कराने में लगभग 700 से 800 या तो ज्यादा से ज्यादा 1,000 रुपया खर्चा होगा, उससे ज्यादा खर्चा नहीं होगा अगर पावर आईसी का प्रॉब्लम आया है। ठीक है दोस्तों, तो आप अपना पावर आईसी को रिपेयर करके आराम से ठीक करा सकते हो, ज्यादा से ज्यादा 1,000 रुपया खर्चा होगा। ठीक है दोस्तों, ये तो चला गया ऑटोमेटिक स्विच ऑफ प्रॉब्लम के बारे में। दूसरा और एक प्रॉब्लम आता है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ में, और एक प्रॉब्लम आता है अगर आप कोई काम कर रहे हो, करते करते आपका मोबाइल ऑटोमेटिक रीबूट होकर ऑन हो जा रहा है तो आप क्या कर सकते हो। देखिए दोस्तों, ऑटोमेटिक रीबूट होने का प्रॉब्लम होता है बैटरी। अगर आपका ऑटोमेटिक रीबूट हो रहा है तो आप बैटरी भी रिप्लेस कर सकते हो या तो बैटरी रिपेयर भी कर सकते हो। अगर आपको पता नहीं है बैटरी कैसे रिपेयर किया जाता है, मेरा चैनल में ऑलरेडी वीडियो है, जाके देख सकते हो, नहीं तो मैं आई बटन में दे दूंगा, आप आराम से जाके देखना। और उसमें क्या होता है ना, बैटरी का एक कंपोनेंट में ओनली जंपर लगाना होता है। कोई रिपेयरिंग शॉप में जाके आप 100 200 300 रुपया देके आराम से उसको ठीक करा सकते हो। अगर आप ऐसा नहीं कराना चाहते हो तो अपना बैटरी को रिपेयर नहीं रिप्लेस कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया ऑटोमेटिक स्विच ऑफ या तो ऑटोमेटिक रीबूट के बारे में। उसके बाद हम बात करते हैं कि इसका जो है स्पीकर, अगर आपका डुअल स्पीकर टोटली बज नहीं रहा है, आवाज भी सुनाई नहीं दे रहा है या तो गाना भी नहीं बज रहा है, अगर ये दोनों प्रॉब्लम हो रहा है, कभी कभी बज भी जाता है, कभी कभी नहीं बजता है, कभी कभी स्विच ऑफ करके ऑन कर देने से चालू भी हो जाता है, कभी कभी नहीं होता है,
अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो उसका सीपीयू आइस का फॉल्ट होता है। एक्चुअली में क्या होता है मैं बता देता हूं। देखिए सीपीयू आइस में जब आप गेमिंग करते हो तो बहुत ज्यादा मोबाइल गर्म होने के बाद उसका जो नीचे बॉल होता है ना, वो एक दो कनेक्शन छूट जाता है। जब भी ऐसे होता है तो आपका एक दो प्रॉब्लम निकल आता है, जैसे कि स्पीकर का प्रॉब्लम, कैमरा ओपन नहीं होना, या तो बहुत सारा ऐसा ऐप है ओपन नहीं होगा जो कंपनी ऐप है। तो आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों, उसका काम ये होता है कि उस सीपीयू आइस को निकाल के उसको फिर बॉलिंग करके लगा देने से हो जाता है। उससे 1000 से 1500 रुपया खर्चा आता है अगर अच्छा रिपेयरिंग शॉप में जाओगे। अगर किसी दूसरा रिपेयरिंग शॉप में जाओगे तो वो 2000 तक बोल सकता है आपको। तो आपको ऐसा अच्छा रिपेयरिंग शॉप में जाके इसको ठीक करा लेना है। ज्यादा से ज्यादा आपका 2000 रुपया तक खर्चा आएगा। तो समझ में आ चुका होगा कि पोको X3 में अगर आपका ऐसा कुछ प्रॉब्लम आता है तो आपको क्या करना है, कहां पे ठीक कराना है, कितना पैसा खर्चा होगा, मैं डिटेल्स भी बता दिया। अगर आप किसी इधर उधर की रिपेयरिंग शॉप में जाते हो तो वो जो है आपका मदरबोर्ड को पूरा खराब कर सकता है, और आपका मदरबोर्ड को खराब करने के बाद आपको मदरबोर्ड चेंज करना पड़ेगा। अगर कोई सर्विस सेंटर में जाते हो तो 7-8 हजार रुपया या तो 10,000 रुपया बोल सकता है। तो आपको कोई अच्छा रिपेयरिंग शॉप लेके जाना है और अपना मोबाइल को सही से रिपेयर करके लाना है। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना, क्योंकि आप लोग का दोस्त लोग को भी पता चले कि एक्चुअली में इसका प्रॉब्लम क्या है और सोल्यूशन क्या है, नहीं तो वो लोग भी अपना बेकार का पैसा गवा देंगे। ठीक है दोस्तों, और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और घंटी का आइकन को दबा के ऑल में प्रेस कर लेना, क्योंकि मैं जैसे ही न्यू वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास तुरंत ही नोटिफिकेशन आएगा और आप जो है लेटेस्ट वीडियो देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।